अगर गाइस आपका मोबाइल का स्पीकर बहुत ही स्लो है, बात करते टाइम अगर आपका मोबाइल का स्पीकर बहुत ही स्लो आवाज़ आती है या फिर वीडियो देखते टाइम, सो गाइस मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिसमें गाइस आपका जो वॉल्यूम रहेगा वो काफ़ी हाई हो जाएगा। सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। सो गाइस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने वॉल्यूम को हाई कर सकते हो अपने ही मोबाइल से। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर आप चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर देना गाइस, और कमेंट कर कर बताना गाइस कि आपको वीडियो कैसी लगती है मेरी। सो गाइस अब मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो गाइस आपको आ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग के ऊपर। ठीक है। अब जैसे गाइस अपने मोबाइल की सेटिंग के ऊपर आप आ जाते हो तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने आपके आता है। ओके, काफ़ी सारे यहाँ पे ऑप्शन आपके आया करते हैं। सो गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखा करता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। ठीक है, आपको इसके ऊपर कर लेना है क्लिक। अब जैसे आप साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने बहुत सारे इंटरफेस सामने आपके आते हैं। ठीक है, एंड गाइस यहाँ पे एक इंटरफेस रहता है वॉल्यूम का। ठीक है। अब गाइस आपको करना क्या है कि वॉल्यूम के ऊपर आपको कर लेना है क्लिक। अब जैसे वॉल्यूम के ऊपर आप क्लिक कर लोगे फिर से कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब गाइस इस तरह का पेज ओपन होगा, आपको सबसे ऊपर यहाँ पे देखना है राइट साइड थ्री डॉट का निशान रहता है। जैसे गाइस आप थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर लोगे तो वो इस तरह का इंटरफेस सामने आ जाएगा। आपको ऊपर लिखा हुआ आएगा मीडियम वॉल्यूम लिमिट, के ऊपर आपको कर देना है वन क्लिक। अब जैसे गाइस क्लिक कर दोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने आ जाएगा। अब गाइस सबसे ऊपर देखोगे ऑफ जो लिखा हुआ था मैंने कर दिया उसको ऑन। ठीक है, अब नीचे सबसे बीच में आप देखोगे कस्टम वॉल्यूम लिमिट। अब बस इसको बढ़ा लेना है। आप अगर आपका जो मोबाइल का स्पीकर है बहुत ही स्लो है, ठीक है, तो आप इसको फुल कर सकते हो। अगर आपको थोड़ा बहुत ठीक ठाक है तो उसे हाफ कर लेना। एंड अगर जैसे आपको सेट वॉल्यूम लिमिट आपको पिन लगाना है यहाँ पे, तो आपको वो यहाँ पे पिन भी आप लगा सकते हो बहुत ही आसानी से। ठीक है। सो गाइस वीडियो में बस इतना ही है। आपका जो वॉल्यूम का प्रॉब्लम रहेगा वो 100% सॉल्व हो जाएगा इस वीडियो को जैसे आपने देखा। ठीक है। अगर गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी, चैनल को गाइस सब्सक्राइब एंड लाइक कमेंट कर देना, और गाइस कमेंट तो जरूर कर ही देना, बताना आपको वीडियो कैसी लगी। सो गाइस अब मैं मिलता हूँ कोई दूसरी वीडियो के साथ। जब तक के लिए गाइस बाय बाय।